तो आप भी देख सकते हैं कि इसी एलईडी टी पर हमारा पिक्चर एकदम ओके है, लेकिन इसमें साउंड नहीं आ रहा है। तो क्या करते हैं कि हम इसको साउंड भी बढ़ा कर दिखाते हैं आपको, जो कि साउंड भी बढ़ा रहा है, फिर भी हमारा इसमें साउंड नहीं आ रहा है। और जो कि डिस्क का जो कि साउंड होता है, इसको भी क्या करते हैं कि बढ़ा कर देखते हैं, फिर भी हमारा यह साउंड नहीं आ रहा है। बढ़ा दिए, फुल कर दे, फिर भी हमारा इसमें साउंड नहीं आ रहा है। जो कि इसमें हम ऑडियो वीडियो का जो कि वायर है, इसको भी कनेक्ट किए हुए है, जो कि ये हो गया। तो ये तीनों को कनेक्ट किए हुए हैं, फिर भी हमारा इसमें क्या है तो साउंड नहीं आ रहा है। तो क्या करेंगे कि इसको हम चलते हैं और ओपन कर कर देखते हैं कि इसमें कौन सा फॉल्ट है। तो मैंने ये एलईडी टीवी का जो कि कैबिनेट होता है, इसको ओपन कर लिया। जो कि इसमें हमारा कॉम्बो बोर्ड लगा हुआ है, जो कि इसमें पावर सप्लाई है, जो कि यहाँ पर हमारा पावर सप्लाई का जो कि प्राइमरी सेक्शन हो गया ये वाला। और यहाँ पर हमारा आउटपुट सेक्शन हो गया, जो कि इसमें हमारा 12 वोल्टेज आउट करता है। और इसी में हमारा बैकलाइट सेक्शन भी है, जो कि यहाँ पर हमारा बैकलाइट सेक्शन हो गया, जो कि इधर यहाँ पर हमारा बैकलाइट सेक्शन हो गया। और मेन बोर्ड हो गया हमारा यहाँ पर, जो कि मेन आईसी यहाँ पर लगा हुआ है। और जो कि हमारा इसमें फॉल्ट है, जो कि टोटल हमारा एकदम ओके, पावर सप्लाई भी ओके, बैकलाइट सेक्शन भी ओके, और मेन बोर्ड भी ओके। इसमें हमारा सिर्फ साउंड नहीं आ रहा है। तो साउंड के लिए हमारा यहाँ पर क्या है तो साउंड आईसी लगा हुआ है। जो ऑडियो आईसी को कैसे पहचानेंगे कि हमारा ऑडियो आईसी है, जो कि यहाँ पर लिखा भी हुआ है ऑडियो आईसी। तो ये हो जाता है हमारा ऑडियो आईसी। एक और तरीका है इसको पहचानने के लिए कि कैसे हम पहचानेंगे ऑडियो आईसी को। तो जो कि हमारा स्पीकर का वायर हो गया, जो कि यहाँ पर हमारा स्पीकर का वायर है, ये हो गया स्पीकर का वायर का कनेक्शन। तो इस कनेक्शन से क्या होगा कि हमारा नियर पर जो आईसी लगा होगा वही आईसी हमारा ऑडियो आईसी होगा। जो कि हमारा ये नियर पर हमारा यहाँ पर ऑडियो आईसी लगा हुआ है, जो कि ऑडियो आईसी क्या करता है तो ऑडियो आउट करता है, यानी कि साउंड आउट करता है। तो ये क्या होता है कि आउटपुट होकर क्या होता है कि उसी ट्रैक पर हमारा यहाँ पर कॉइल लगा हुआ है, और कॉइल के आउटपुट से क्या होता है कि हमारा चला जाता है स्पीकर के लिए। जो कि यहाँ पर हमारा 4 पीस कॉइल लगा हुआ है। तो ये कॉइल क्या होता है कि आउटपुट पर लगा हुआ रहता है। तो ये एक और ये एक कॉइल, ये दोनों मिलकर क्या होता है कि एक चैनल के लिए आउट करता है, और एक ये और एक ये हो गया। तो ये दोनों मिलकर क्या होता है कि एक चैनल के लिए आउट करता है, यानी कि ये दो हो गया हमारा लेफ्ट चैनल के लिए, और ये दो हो जाता है हमारा राइट चैनल के लिए। तो ऐसे भी कर हम क्या करेंगे कि हम ऑडियो आईसी को फाइंड आउट कर लेंगे। तो सबसे पहले क्या चेक करेंगे कि जो कि हमारा ऑडियो नहीं आ रहा है, साउंड नहीं आ रहा है, तो सबसे पहले हम स्पीकर को चेक करेंगे। तो स्पीकर को चेक करने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे कि हम जो कि हमारा स्पीकर का वायर इसमें कनेक्ट हुआ है, स्पीकर से कनेक्शन हमारा यहाँ पर चला आता है। तो क्या करेंगे कि हम स्पीकर को चेक करेंगे, और उसी के साथ साथ हमारा ये वायर का कनेक्शन भी चेक हो जाएगा। और ये स्पीकर को चेक करने के लिए हम ये डिजिटल मल्टीमीटर को यूज़ करेंगे। इसको हम कंटिन्यूटी रेंज पर रखे हुए हैं, और एक हमारा इधर का एक चैनल हो गया, और एक चैनल इधर का हो गया, यानी कि एक स्पीकर का वायर हमारा यहाँ हो गया इधर, और एक स्पीकर का वायर हमारा इधर का हो गया। तो क्या करेंगे कि हम एक एक को चेक करते हैं। तो ये हो गया, और इसको क्या करते हैं कि ऐसे क्या करेंगे कि कंटिन्यूटी चेक करेंगे। तो हमारा ये कंटिन्यूटी शो कर रहा है, यानी कि एक स्पीकर हमारा एकदम ओके है। और दूसरा स्पीकर को भी चेक कर लेते हैं। तो ये दूसरा स्पीकर भी हमारा एकदम ओके है। तो ऐसे कर क्या करेंगे कि हम चेक करेंगे स्पीकर को। तो स्पीकर हमारा एकदम ओके है, और क्या करेंगे कि इसको ऐसे ही रहने देते हैं। और एक बार क्या करते हैं, जो कि हमारा स्पीकर का आईसी से आउटपुट होता है, वो पिन को भी ट्रेस कर लेते हैं, जो कि हमारा उस ट्रैक पर क्या लगा हुआ है। तो यहाँ पर कॉइल लगा हुआ है, एक चैनल के लिए 2 कॉइल लगा हुआ है, और एक चैनल के लिए 2 कॉइल लगा हुआ है। तो क्या करते हैं कि ट्रैक को हम चेक करेंगे। तो ये भी हमारा चेक हो जाएगा, जो कि ये हो जाता है हमारा आउटपुट पिन। तो आउटपुट पिन पर हम रखें एक प्रोब को, आपको अच्छी तरह से दिखाते हैं। तो यहाँ पर हम रखे एक प्रोब को, और एक प्रोब को क्या करते हैं कि आईसी पर टच कर देखते हैं कि हमारा ये कंटिन्यूटी शो कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो आप भी सुन सकते हैं कि हमारा एक कंटिन्यूटी शो कर रहा है, यानी कि हमारा एक कॉइल एकदम ओके है। और दूसरा पिन को चेक करते हैं। तो ये भी हमारा ओके, यानी कि एक चैनल का हमारा हो गया तो एकदम ओके है। और दूसरा चैनल का स्पीकर का जो कि कनेक्शन है उसको भी चेक कर लेते हैं। तो दूसरा भी हमारा एक एकदम ओके है, एक पिन का, और दूसरा पिन को चेक कर लेते हैं। तो ये जो कि हमारा ट्रैक है एकदम ओके, यानी कि ये कॉइल भी हमारा एकदम ओके है। तो इसके बाद में क्या चेक करेंगे, इसको सबसे पहले कनेक्ट कर लेते हैं, और इसके बाद में हम चेक करेंगे जो कि हमारा इसमें 12 वोल्टेज इनपुट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। जो कि यहाँ पर हमारा 12 वोल्टेज इनपुट होता है, जो कि पिन नंबर हमारा हो जाता है 15 और 16। उस पिन पर क्या करेंगे कि हम वोल्टेज को चेक करेंगे, 12 वोल्टेज को। तो मल्टीमीटर को डीसी रेंज पर रखें, और क्या करते हैं कि वोल्टेज को चेक करते हैं, जो कि हमारा यहाँ से शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमारा 14 हो जाता है, ये हो गया 15 और 16। तो यहाँ पर हमारा 12 वोल्टेज इस पिन पर हमको मिलना चाहिए।
तो क्या करते हैं कि सबसे पहले इसको लाइन पर लगाते हैं और वोल्टेज को चेक करते हैं VCC को। तो लाइन पे लगा दिए और इसको ऑन भी कर लेते हैं रिमोट से। तो ऑन भी कर लिया और क्या करते हैं कि अब वोल्टेज चेक कर आपको दिखाते हैं। तो नेगेटिव प्रोब को हम ग्राउंड पर रखे, ये हो गया हमारा ग्राउंड, यहाँ पर रखे हुए हैं। और क्या करेंगे कि हम VCC को चेक करेंगे। तो मल्टीमीटर हो गया ये, और ये पिन पर हमको कितना वोल्टेज आना चाहिए, तो 12 वोल्टेज चेक करते हैं, जो कि हमारा 12 वोल्टेज भी इनपुट हो रहा है यानी कि। और इस पार्ट चेक करते हैं तो 12 वोल्टेज हमारा इनपुट है यानी कि VCC एकदम ओके। फिर भी हमारा यहाँ पर ऑडियो नहीं आ रहा है, तो क्या करते हैं कि एक बार हम ऑडियो को चेक कर लेते हैं। जो कि ऑडियो नहीं आ रहा है तो ये क्या होता है कि फ्रेंड्स हमारा ये जो कि मदरबोर्ड हो गया LED TV का मदरबोर्ड, तो मदरबोर्ड पर हमारा ये IC ओके होने पर भी ऐसे हम चेक करेंगे ऑडियो को, तो ऑडियो हमारा नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि इसका इनपुट जो कि हमारा 1 नंबर पिन जो कि इससे मेन IC से आउट करता है, वो जो कि इनपुट हुआ रहता है। तो इसके कारण से क्या होता है कि हमारा यहाँ पर ये IC ओके होने पर भी ऑडियो ऐसे देखने को नहीं मिलेगा। जो कि हम 44-40 ऑडियो पर क्या करते हैं, तो इनपुट हम दिए हुए रहते हैं VCC के माध्यम से। फिर भी हम उस जो कि 44-40 ऑडियो IC का जो कि हमारा ऑडियो पिन होता है उस पर ऐसे टच करते हैं, तो IC ओके होने पर क्या होता है कि ऑडियो आने लगता है। लेकिन ये चिप वाला सिस्टम पर ऐसे हम चेक करेंगे, ये हमारा इनपुट देने पर ऐसे चेक करेंगे, ये ऑडियो IC ओके होने पर भी क्या होगा कि हमारा ऑडियो हमको मालूम नहीं चलेगा कि हमारा IC ओके है कि नहीं है। तो क्या करेंगे कि इसको चेक करने के लिए सबसे पहले हम करेंगे क्या, जो कि हमारा इनपुट पिन होता है जो कि मेन IC से इनपुट होता है, उस ट्रैक को क्या करेंगे कि ओपन कर देंगे। यानी कि जो कि हमारा ये ऑडियो IC हो गया, इसका जो कि हमारा RL जो कि इनपुट होता है, तो उस ट्रैक को क्या करेंगे कि ओपन कर हम चेक करेंगे। तो इसे चेक करने पर क्या होता है कि हमारा IC ओके होने पर हमको यहाँ पर ऑडियो मिल जाएगा। तो क्या करेंगे कि जो कि हमारा मेन IC से ऑडियो इनपुट होता है ये NPC पर और ये NPC पर, तो क्या करेंगे कि ये दोनों NPC को हम ओपन कर क्या करेंगे कि हम चेक करेंगे ऑडियो को, यानी कि ये ऑडियो IC को। तो क्या करते कि सबसे पहले ये इसको हम ओपन कर लेते हैं, जो कि ये दोनों हो गया हमारा RL इनपुट होने वाला पिन। तो उसको क्या करते कि ओपन कर चेक करते हैं कि हमारा 100% तो ये ऑडियो IC ख़राब तो नहीं है, जो कि VCC भी एकदम ओके है। और ये जो कि हमारा आउटपुट का स्पीकर भी एकदम ओके है, जो कि हमारा ऑडियो आउटपुट पर कॉइल सब लगा हुआ है वो भी ओके। तो क्या करते हैं कि एक बार हम वो भी चेक कर आपको दिखाते हैं, यानी कि इसको ओपन कर देखते हैं। तो मैंने ये जो कि हमारा इनपुट होता है RL के लिए, उसको ओपन कर लिया और क्या करेंगे कि इसको हम चेक करते हैं ऑडियो को। तो ऐसे टच करने पर भी फिर भी हमारा ऑडियो नहीं आ रहा है, इसका मतलब ये ऐसे हमारा 100% ख़राब है। तो क्या करेंगे कि इसको चेंज कर देंगे तो हमारा काम बन जाएगा। लेकिन क्या करेंगे कि इसको हम चेंज नहीं करेंगे, क्योंकि मेरे पास नई IC नहीं है। तो इसके जगह पर क्या करेंगे कि दूसरा हम किट लगा देंगे, यानी कि ऑडियो बोर्ड लगा देंगे, तो ये हमारा ओके हो जाएगा, यानी कि काम बन जाएगा। तो क्या करेंगे कि इसको हम ऑन करने के लिए, यानी कि साउंड लाने के लिए, हम ये 62-83 ऑडियो IC को क्या करेंगे कि यानी कि ऑडियो बोर्ड को इसमें कनेक्ट करेंगे, तो हमारा काम बन जाएगा। तो क्या करते कि इसको कनेक्ट कर देखते हैं, जो कि 62-83 ऑडियो IC हो गया, ऑडियो बोर्ड हो गया। तो इसको क्या करते कि कनेक्ट कर लेते हैं। तो ऑडियो IC को कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले हम इसको 12 वोल्टेज इनपुट देना पड़ेगा और ग्राउंड। तो ये ब्लैक वायर को हम ग्राउंड पर कनेक्ट किए हुए हैं, तो इसको क्या करते कि ग्राउंड से कनेक्ट कर देते हैं। ये कनेक्ट हो गया और ये रेड वायर हमारा VCC हो गया है। तो VCC को ऊपर कनेक्ट कर देते हैं, जो कि यहाँ पर हमको 12 वोल्टेज, सबसे पहले इसको लाइन से आउट कर देते हैं और इसको हम 12 वोल्टेज इनपुट देते हैं, जो कि यहाँ पर हमारा 12 वोल्टेज इनपुट है। यहाँ पर NPC लगा हुआ है 12 वोल्टेज को फिल्टर करने के लिए। तो 12 वोल्टेज को भी कनेक्ट कर लिए और ये हो जाता है हमारा ऑडियो इनपुट पिन। तो क्या करते हैं कि इनपुट पर हम इसको कनेक्ट कर लेते हैं, जो कि हमारा मेन IC से क्या होता है कि ऑडियो इनपुट होता है, ऑडियो आउट करता है, जो कि ये ट्रैक हो गया। तो इस ट्रैक पर क्या करेंगे कि हम इसको कनेक्ट कर देंगे, जो कि अभी भी हम यहाँ से NPC को ओपन किए हुए हैं, तो वही उसी जगह पर इसको कनेक्ट कर देते हैं। तो इसको भी कनेक्ट कर लिए और क्या करेंगे कि जो कि हमारा ये स्पीकर का वायर हो गया, तो इसको भी एक बार क्या करते कि इसी में कनेक्ट कर लेते हैं, जो कि इसको सबसे पहले कट कर लेते हैं। और ये क्या हमारा एक चैनल का स्पीकर का वायर हो गया।
और दूसरा ये हो गया। तो इसको भी क्या करते हैं कि सबसे पहले ऐसे कर लेते हैं। तो क्या करते हैं कि स्पीकर का वायर को भी कनेक्ट कर लेते हैं, जो कि ये हमारा बोर्ड है, जो कि एक ही चैनल का बोर्ड है। तो क्या करेंगे कि दोनों स्पीकर को एक ही चैनल पर हम कनेक्ट कर देंगे। तो एक को कनेक्ट कर लिए और ये दूसरा को भी कनेक्ट कर लेते हैं। तो ये हो गया हमारा, ये ग्राउंड पर कनेक्ट कर लिए और ये हो गया हमारा एक मेन पर, जो कि आउटपुट पिन है, ऑडियो आईसी का स्पीकर का आउटपुट पिन, जो कि यहाँ पर कनेक्ट कर लिए। और क्या करेंगे कि सबसे पहले हम चेक करेंगे ये ऑडियो आईसी हमारा ओके है कि नहीं है। तो क्या करेंगे कि इसको चेक करने के लिए ये जो कि हम कनेक्ट किए हुए हैं, जो कि इनपुट होता है हमारा ऑडियो, तो उसको ओपन कर लिए और फिर से क्या करते कि लाइन पर लगाकर चेक करते हैं ये हमारा ऑडियो आईसी ओके है कि नहीं है। तो क्या करते कि लाइन पर लगाए, लाइन पर लगा दिए तो ऑन भी कर ले और इसको चेक कर लेते हैं। तो आप भी सुन सकते हैं हमारा ये ऑडियो आईसी एकदम ओके है और स्पीकर भी ओके, स्पीकर का वायर भी ओके है। तो ये हमारा एकदम ओके हो गया। और क्या करेंगे कि हम जो कि इनपुट पिन है इसको भी क्या करते कि कनेक्ट कर लेते इसमें। तो इसको कनेक्ट कर लिए और क्या करेंगे कि ऐसे ही रहने देते हैं। और तो टोटल को कनेक्ट कर लिए, जो कि हमारा ऑडियो भी मिल रहा है। तो क्या करेंगे कि इसमें हम ऑडियो वीडियो इन कर देखते हैं। और इस लीग में मोदी शामिल हो रहे हैं, जो अमेरिकी संसद के संयुक्त सत्र में भाषण दे चुके हैं। तो ये टीवी हमारा एकदम ओके हो गया है। जो कि हमारा इसमें खराबी क्या था, तो ये ऑडियो आईसी खराब था। तो इसकी जगह पर क्या किया, तो हम दूसरा ऑडियो आईसी को लगा दिए, यानी कि दूसरा बोर्ड को लगा दिए, जो कि 6283 बोर्ड है। तो इसको लगा देने के बाद में हमारा साउंड भी आ गया, जो कि ये ऑडियो आईसी हो गया। तो ये ऑडियो आईसी नहीं मिलने पर ऐसे हम क्या करेंगे कि दूसरा बोर्ड लगाकर क्या करेंगे कि हम रिपेयर कर सकते हैं। तो ऐसे बोर्ड लगाने से पहले क्या करेंगे कि सबसे पहले जो कि ये आईसी हो गया, तो ये आईसी का यानी कि जो भी हमारा ऑडियो आईसी हो गया, उस ऑडियो आईसी को क्या करेंगे कि सबसे पहले डाटा शीट को निकालेंगे। डाटा शीट को निकालने के बाद में सबसे पहले हम वीसीसी को चेक करेंगे, उसके बाद में स्पीकर को चेक करेंगे और स्पीकर का ट्रैक को भी चेक करेंगे। और ये सब ओके होने पर भी हमारा ऑडियो नहीं आ रहा है, तो हमारा ये ऑडियो आईसी एकदम ख़राब रहता है। तो उस टाइम पर क्या करेंगे कि ऑडियो आईसी हमारे पास नहीं उपलब्ध होने पर क्या करेंगे कि हम सेम उसी ऑडियो आईसी को लगा देंगे, तो हमारा काम बन जाएगा। और नहीं मिलने पर क्या करेंगे कि हम जैसे अभी किए हुए हैं, जैसे कि दूसरा ये ऑडियो बोर्ड को लगाए, सेम वैसा ही कर क्या करना है, तो हमको ऑडियो बोर्ड लगा देना है। फिर से हमारा ये टीवी क्या हो जाएगा कि बन जाएगा। तो क्या करते कि आपको फिर से एक बार पिक्चर और साउंड दोनों दिखाते हैं। तो हम टीवी के डिस्प्ले के इस पर आ गए और क्या करते हैं कि इसको लाइन पर लगा कर देखते हैं। तो ये हो गया हमारा लाइन इनका प्लग, और इसको लाइन पर लगाते हैं। लाइन पर लगाते हैं हमारा रेड कलर का जो कि पावर का एलईडी वो आ गया है। और क्या करते हैं कि इसको रिमोट से ऑन कर देखते हैं कि हमारा साउंड ओके हुआ कि नहीं हुआ। और इसमें ऑडियो वीडियो जैक लगा हुआ है, जो कि डिश का जैक आता है वो लगा हुआ है, देखते हैं। तो आप भी सुन सकते हैं हमारा टीवी एकदम ओके हो गया है, जो कि साउंड आ गया है। इसको थोड़ा बढ़ा कर देखते हैं और भी। बिहार, झारखंड जैसे स्टेट में अभी तो ये टीवी एकदम ओके हो गया है, जो कि इसमें साउंड भी आ गया है। तो क्या करेंगे कि इसको अच्छी तरह से पैक कर क्या करेंगे कि कस्टमर को दे देंगे, जो कि इसमें हमारा अभी भी ओपन है, जो कि ये हो गया बोर्ड। तो ये बोर्ड अभी ओपन है, जो कि ऑडियो बोर्ड। तो क्या करेंगे कि इसको अच्छी तरह से पैक कर कस्टमर को दे देंगे। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिए, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और पूरी वीडियो देखने के लिए आपको थैंक्स, धन्यवाद।